अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, कैसी हैं? ठीक है। ये मैं कावा आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। इसमें बड़ी इलायची है, दालचीनी है, सौंफ है, 2 सब्ज़ इलायची है। और ये उन बच्चों के लिए जिन बच्चों को फ्लू है, कफ है, क्योंकि आपको पता है दूध से भी बच्चों को ज़्यादा कफ होती है। अगर आप ऐसे बच्चे को दूध पिलाएंगे तो बच्चा वोमिटिंग भी नहीं करेगा और कफ भी नहीं होगी और इंशाल्लाह जल्दी आराम। ये 3 डेज़ में ऐसे मरीज़ को दूध देती हूँ कि मैं 2 ounce मैंने दूध लिया। आप कोई भी दूध जो यूज़ करती है, फार्मूला यूज़ करती हैं या घर का दूध, कोई भी आप बच्चे को दे रही हैं, 2 ounce आपने दूध लेना, 4 ounce आपने ये कावा बना के और इसमें थोड़ी सी आपने हनी ऐड करके ये बच्चे को देना। जब भी देना, ये 3 दिन आपने बच्चे को देना जब तक बच्चे को कफ है, फ्लू है। क्योंकि जब मेरी मरीम को फ्लू एंड कफ होती है तो तब मैं मरीम को ये वाला दूध बना के देती हूँ। एक ये पी लेती है, दूसरा पता है बच्चा डाइजेस्ट करता है, तीसरा बच्चा वोमिटिंग नींद से करता है। ये बहुत बेस्ट है। अगर आपके बच्चों को भी हो तो आप भी इसी तरह कावा बना के बच्चे को, और क्योंकि कावे का भी टेस्ट चला जाता है और दूध भी बच्चे के बेली भी फुल हो जाती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।